हेलो, नमस्कार, आदाब। कैसे हैं आप? भावना गुड फील में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ एक नई रेसिपी, एक नया टेस्ट और एक नई खुशबू लेकर। तो अभी मैं बनाने जा रही हूँ पोहे और आलू से बहुत ही चटपटा नाश्ता, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो मैंने ये 1 कटोरी पोहा लिया है इस तरह का। तो सबसे पहले हम पोहा को धो के और इसे पानी में भिगो देते हैं थोड़ी देर के लिए, करीब 10 मिनट के लिए, ताकि थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो सबसे पहले पोहा को हम भिगो देंगे पानी में। तो पोहा को मैंने अच्छी तरह से वॉश करके और इसे पानी में भिगो दिया था। और ये आप देख सकते हो, ये काफ़ी फूल गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। तो पोहा हमारा रेडी है फूल के। तो पोहा को साइड में रख देते हैं। 2 बड़े साइज के मैंने आलू लिए हैं, जिसको मैंने छील के इनको तोड़ लिया है। साथ ही में थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया लिया है, कोरिएंडर लीव्स, एक मीडियम साइज का प्याज लिया है जिसको बारीक चॉप किया हुआ है मैंने। 2 ली हरी मिर्ची और 2 इंच लिया है मैंने अदरक का टुकड़ा। साथ ही मैंने आधा आधा चम्मच लिया है ये रेड चिली पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच लिया है नमक और 2 चम्मच लिया है मैंने ये बेसन ग्राम फ्लोर। और सबको मैंने इसी चम्मच से मेज़र किया है। तो सबसे पहले हम पोहा का आटा बनाएंगे। तो मैं पोहा इसमें डाल लेती हूँ। ओके, तो पोहा डालने के बाद में हम ये बॉइल्ड किए हुए आलू भी इसमें डाल लेंगे। और आलू डालने के बाद में अब हम इसके बाद डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ज़ीरा, अजवाइन, लाल मिर्ची पाउडर लिया है, पाउडर नहीं लिया है मैंने, कुटी हुई मिर्ची ली है जो देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। और इसके बाद लिया है मैंने 2 चम्मच ये मैंने बेसन लिया है, इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग आएगी, बहुत अच्छा ये आटा इकट्ठा हो सकेगा इससे। और साथ ही लिया है ये धनिया पत्ती और प्याज, ऑनियन, हरी मिर्ची और अदरक, इस सबको डाल के हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सबको। तो इस सबको हम हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करके और इसे बिल्कुल एकदम मैश कर लेंगे, बिल्कुल जैसे आटा होता है उसी तरह से इसे बिल्कुल इसे हम गूंथ लेते हैं जैसे कि आटा गूंथते हैं, ताकि ये सारा मसाला जो एक साथ इकट्ठा हो जाए और इसका एक आटा की तरह डो बन जाए। तो हम इसको अच्छी तरह से मसल मसल के इसको इस तरह से और इसे मल लेते हैं अच्छी तरह से। जैसे हम आटा गूंथते हैं बिल्कुल आपको बिल्कुल चिकना बना लेना है इसे, ताकि ये बिल्कुल जब आपके इसके बॉल बनाओ या इसे जो भी शेप देना चाहो तो ये फटे ना। तो आपको इसे अच्छी तरह से गूंथ लेना है, बिल्कुल अच्छी तरह से, ये फटे ना बिल्कुल भी। तो करीब 5 मिनट लग जाएंगे आपको इस तरह से गूंथते हुए। तो आप देख सकते हो बिल्कुल ये इकट्ठा हो गया है और बिल्कुल भी फटा हुआ नहीं है, बिल्कुल इकट्ठा हो गया है। और तो अब हम इसके बॉल बनाएंगे। तो इसका आटा मैंने गूंथ लिया है और इसके बाद में मैंने थोड़ा सा ये ऑयल ले लिया है और ऑयल को हल्का सा हाथों पे लगाना है, ताकि ये डो मेरे हाथों से ना चिपके। और आपको मीडियम साइज के इसके बॉल निकालने हैं। और आप चाहे तो इस तरह से इसके बॉल बना सकते हो और इस तरह से आपको बॉल बना लेने हैं इसके चिकने। आपको दिखाऊंगी मैं। इस तरह से बॉल बनाइए और उसे हाथों से थोड़ा सा फ्लैट कीजिए और एक उंगली से इसमें होल बना देना है, ताकि अंदर से आराम से ये पक सके। और चारों तरफ से इसे थोड़ा सा चिकना कर देना है, थोड़ा सा अच्छा लगे देखने में, खुरदरा ना रहे। और इस तरह से मैं सारे अपने ये चावल और पोहा और आलू के डोनट्स बना लेती हूँ। तो पहले आप ऐसा कीजिए कि इसके आप पहले बॉल बना लीजिए, बाद में इसकी शेप दीजिए। तो पहले मैं इसके बॉल बना लेती हूँ। गोल शेप करिए और एक फिंगर से इसमें थोड़ा सा होल बना दीजिए अंदर से। और इस तरह से सब बना लेते हैं। बहुत जल्दी ये नाश्ता बन जाता है और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है, बहुत ही हल्का फुल्का भी रहता है। और अगर आपने इसमें थोड़ा सा बेसन डाल लिया, जिस तरह से मैंने बेसन डाला है इसमें थोड़ा सा, तो ये होता है कि ये ज़्यादा क्रैक नहीं होते और अच्छा इसे चिकना होने में थोड़ा हेल्प मिलती है। तो सारे हमने बना लिए हैं, अब इनको हम फ्राई करेंगे। तो फ्लेम चालू कर दिया है, गैस मैंने चालू कर दी है, साथ में ही मैंने कढ़ाई रख दी है और ऑयल डाल दिया है कढ़ाई में। ऑयल गर्म होने लगा है, हल्का हल्का सा इसमें स्मोक आने लगा है। तो एक डाल के चेक करते हैं तेल हुआ कि नहीं हुआ है। तेल बिल्कुल परफेक्ट गर्म हो चुका है। तो सारे अपने स्नैक्स में डाल देते हैं और इनको हम कुरकुरा होने तक फ्राई करेंगे, जब तक कि हल्के गोल्डन नहीं हो जाते हैं। तो जितनी एक बार में आसानी से आ जाएं आप उतने डाल दीजिए। तो एक बार में सब आ चुके हैं।
तो अब इनको हम 3-4 मिनट के बाद में पलटेंगे, जब एक साइड से कुरकुरे हो जाएंगे, गोल्डन हो जाएंगे। तो 3-4 मिनट हो गए हैं, हल्के से गोल्डन होने लगे हैं, तो मैं इनको पलट देती हूँ एक साइड से। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखने में, और खाने में तो बहुत ही इसका जवाब नहीं होता है। चटनी के साथ, हरी धनिया चटनी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और देखिए बहुत ही सुंदर बने हैं। तो इनको पलट के हम सेक लेते हैं कुरकुरा। पलट पलट के इसे बिल्कुल कुरकुरा होने तक आप फ्राई कर लीजिए, कहीं से कच्चा ना रहे। तो आप इसे पलट पलट के बिल्कुल अच्छा कुरकुरा कर लीजिए। तो 6-7 मिनट हो गए हैं, मीडियम फ्लेम पर मैंने इनको धीरे धीरे पकाया है, ताकि ये अच्छे से ऊपर से कच्चे पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है। तो अब इनको मैं निकाल लेती हूँ इस जाली में, ताकि जो भी इसका एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो सब निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है। और फ्लेम को कर दिया है मैंने बंद, और आप देख सकते हो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छा कलर है। इसी कलर में आपको सेकना है। और आप देख सकते हो देखते ही भूख लगने लगी है अभी से। तो पोहा और आलू का चटपटा नाश्ता हो चुका है रेडी। और देखिए इसे मैं निकाल लेती हूँ। बहुत ही ज़्यादा खस्ता कुरकुरा बना है, साथ में बना है चटपटा, और साथ में ली है मैंने ये हरी धनिया की नींबू वाली चटनी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। इसका वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी पड़ा हुआ है, आप उसे चेक कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटनी है ये। और देखिए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, और साथ ही बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए। और मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। और आप देख सकते हो बहुत ही कुरकुरे और खस्ता बने हैं, और बच्चे बहुत पसंद करते हैं इसे। और वैसे भी बच्चे आजकल घर पर हैं, सब लोग घर पर हैं, तो आप बनाइए अपनी फैमिली के लिए, अपने लिए, और इन्जॉय कीजिए। बाय बाय, सी यू, टेक केयर। क्योंकि बाहर का हम खा नहीं सकते हैं, क्यों बाहर जा नहीं सकते हैं। बाय बाय, सी यू, टेक केयर, बाय, सी यू। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है, आपको मेरे ये पोहे और आलू का चटपटा नाश्ता कैसा लगा है। बाय बाय, सी यू, टेक केयर।